रात एकाएक टूटी नींद तो क्या देखता हूं। गगन से जैसे उतर का एक तारा कैक्टस की झाड़ियों में आ गिरा है। निकट जाकर देखता हूं, एक अद्भुत फूल कांटों में खिला है। हाय कैक्टस, दिवस में तुम खिले होते रश्मिया कितनी निछावर हो गई होती। तुम्हारी पंखुड़ियों पर पवन अपनी गोद में तुमको झुलाकर धन्य होता। गंध भीनी भीनी बांटता फिरता द्रुमों में। भृंग आते घेरते तुमको, अनवरत फेरते माला सुयश की, गुन तुम्हारा गुनगुनाते। धैर्य से सुन बात मेरी, कैक्टस ने कहा धीमे से। किसी विवशता से खिलता हूं, खुलने की साध तो नहीं है। जग में अनजाना रह जाना कोई अपराध तो नहीं है। मेरे बागीचे में तुमने कुछ कैक्टस बो दिए थे, पसंद नहीं थे वो मुझे, पर वो तुमसे जुड़े थे, इसलिए मैं चुपचाप फूलों के साथ उन्हें भी सींचती रही। वो सोखते रहे मेरे गुलाबों की खूबसूरती, मोगरे की खुशबू, सूरजमुखी के रंग, मधुमालती की चहक, पर मैं उखाड़ ना पाई उन्हें, सींचती रही। कई बार पूछना चाहा, क्यों बोए कांटे, क्यों उगाया दुख, पर मैंने तुमसे कहां कभी कोई सवाल किए। जो भी मिला तुमसे, स्याह सफेद, उसे बस सींचती रही। मैंने उन नागफनियों को रोज बढ़ते देखा है और देखा है अपने मासूम फूलों को झड़ते हुए, अपनी खुशियों को उजड़ते, पर कुछ न कह सकी किसी से, बस सींचती रही। अब सोचती हूं, आखिर किससे करूं सवाल, किसे दूं दोष। एक अरसा हुआ मैं ही तो इन्हें सींचती रही।